रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। फर्स्ट रिसाइट दुआ विद मी। रब्बी ज़िदनी इल्मा। ओ माय लॉर्ड इंक्रीज माय नॉलेज। सो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? दिस इज़ योर इंग्लिश पीरियड बेटा, एंड टुडे वी आर स्टार्टिंग योर नॉवल, दैट इज़ द जंगल बुक। ऑल राइट, दिस इज़ योर नॉवल द जंगल बुक, एंड टुडे वी आर गोइंग टू इंट्रोड्यूस दिस नॉवल। Now see what is written over here. Classics to remember. What is classics? Classics means these are something which are made in the past time, but still they are liked and they are read. Okay, so if it is book, then it means that still it is being reading. All right. So classics to remember, suitable for class 5 and 6. The Jungle Book, Rudyard Kipling. What do you think? What is this Rudyard Kipling? Yes, this is the author name जिसने ये book लिखी है, and the publisher name is Book Center. Okay. Now what you can see in the picture? In picture there is a man, and around him what you can see? These are different animals. A bear is there. A black tiger is there. A snake is also seen. And this scene is from the jungle, है ना? The boy is sitting in the jungle around some animals, and there are some other animals can also be seen in the picture. Okay, बेटा, so this is the title page of the book. Now we see the back page. This is the back page. Okay, a new graded series, classics to remember, simplified and averaged by Mrs. Sumaira Ali, MA. All right, then these are some names of the books, other books of the same publisher, right? So this is the contents bete. How many lessons we are going to read? Inshallah ta'ala 10 lessons. All right. Now the characters in the story. See the name of the characters in the story. Mowgli, Bagheera, Baloo, Ka, Sheri Khan, Man Cub, Black Panther, Bear, Rock Python, Tiger. Okay. So these are the characters of the story. Now open page number 5 bete. This is your chapter number 1, Man Cub in the Jungle. Man Cub in the Jungle, मतलब इंसान का बच्चा जंगल में. See the page. Here you can see there is a man cub, है ना? एक छोटा सा बच्चा हमें नज़र आ रहा है ना. Man Cub in the Jungle, और सारे animals उसके around हैं, right? This is a wolf family. ये wolves की family हमें नज़र आ रही है, और ये पूरा जंगल नज़र आ रहा है. तो a child is surrounded by wolf family. Now start reading beta with me. Father Wolf was resting in his cave with his family. In the thick jungle of the Seeonee Hills, it was 7 o'clock of a very warm evening when he woke up from his slumber. Story कहाँ से start हो रही है बेटे? जंगल में फादर वुल्फ की फैमिली है जो अपने केव में रेस्ट कर रही है. फादर वुल्फ अपनी फैमिली में अपनी केव फैमिली के साथ केव में है बेटे, और ये शाम के 7 बजे हैं, और ये वार्म इवनिंग है, यानी कि गर्म इवनिंग है. और इसमें लिखा हुआ है कि जब वो उठे अपने स्लम्बर, स्लम्बर माने स्लीप, स्लीप के लिए दूसरा वर्ड क्या यूज़ होता है? स्लम्बर. ही स्ट्रेच्ड हिमसेल्फ टू गेट रिड ऑफ द स्लीपी फीलिंग. उठने के बाद इंसान अंगड़ाई लेता है ना, वैसे ही फादर वुल्फ ने भी स्ट्रेच किया खुद को. मदर वुल्फ रक्षी ले बाय हिज साइड विद द 4 cubs प्लेइंग नेक्स्ट टू हर. मदर वुल्फ का नाम क्या बताया है? रक्षी. वो भी उसके साथ ही लेटी हुई थी, और उनके 4 बच्चे उनके करीब ही खेल रहे थे. एज द मून शोन इन टू द माउथ ऑफ द केव, फादर वुल्फ गेट रेडी टू हंट अगेन. जैसे ही केव के मुंह पर मून की शाइनिंग आई, तो फादर वुल्फ रेडी हो गए हंटिंग के लिए. एज ही वॉज अबाउट टू मूव डाउन हिल, ही हर्ड अ रसल इन द बुशेस. जब वो नीचे उतर रहा था फादर वुल्फ, तो उसने क्या सुना कि बुशेस में से कुछ आवाज़ आई है. He had an unexpected guest close by his cave. उसके केव के पास ही एक unexpected guest था. It was Tabaqi, the jackal. कौन था वो? Jackal था. उसका नाम क्या था? Tabaqi. Tabaqi was notorious for telling tales and doing mischief. Notorious के मीनिंग क्या है बेटे? Famous for something bad. Notorious यानी जो Tabaqi, जो jackal था, वो बदनाम था कि वो कहानियाँ सुनाता है और शरारतें करता है. He had a tendency to go mad. Tendency माने inclination, यानी कि उसमें ये हो जाता है, उसमें ये आदत है, उसकी ये सलाहियत है कि वो mad हो जाता है. And then he would bite anyone who came his way. और फिर जो कोई उसके रास्ते में आता है वो उसको काटता है. The result of which he was a most hated animal in the jungle. और उसके नतीजे में जंगल में सबसे ज़्यादा hate किया जाने वाला animal था.
इवन द टाइगर वॉज स्केयर्ड ऑफ द वायलेंट जैकल, यहाँ तक कि टाइगर भी इस वायलेंट जैकल से डरता था, एंड वुड रन फॉर हिज लाइफ एट द साइट ऑफ हिम, और उसके सामने से भाग जाता था। When the jackal came near Father Wolf, he demanded food from him. जब jackal Father Wolf के करीब आया तो उसने उससे खाने की डिमांड की। Father Wolf was annoyed. Father Wolf को गुस्सा आ गया and he replied, और उन्होंने जवाब दिया, There is no food for you here. Go away. तुम्हारे लिए यहाँ पे कोई फूड नहीं है, चले जाओ। But at the back of the cave, the jackal saw a meaty bone of a buck and hastened to eat it. लेकिन जैकल ने क्या देखा कि केव की बैक साइड पर एक मीठी बोन पड़ी हुई है और वो खाने के लिए जल्दी करने लगा। नाउ बेटा टर्न द पेज। आफ्टर ईटिंग दिस स्क्रम्शियस मील, स्क्रम्शियस माने डिलेशियस, टेस्टी, जब उसने वो मीट खा लिया, बहुत टेस्टी था, द जैकल सेड, जैकल ने कहा, आई एम हेयर टू टेल यू दैट शेरी खान द बिग वन हैज़ शिफ्टेड हिज हंटिंग ग्राउंड फ्रॉम द बैंक ऑफ द रिवर वैन गुंगा, ही इज़ नाउ हंटिंग नियर बाय। उसने कहा, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ कि शेरी खान जो है उसने अपना हंटिंग ग्राउंड रिवर के किनारे से यहाँ पर ले आया है और अब वो यहीं कहीं करीब शिकार करेगा। फादर वुल्फ वॉज शॉक्ड बाय द लॉ ऑफ जंगल, ही हैज़ नो राइट टू चेंज हिज हंटिंग ग्राउंड्स विदाउट ड्यू वार्निंग। फादर वुल्फ ने कहा कि जंगल के लॉ के मुताबिक वो अपना हंटिंग ग्राउंड चेंज नहीं कर सकता है बगैर वार्निंग के। ही सेड एंग्रीली, ही विल स्केयर एवरी हेड ऑफ द जंगल विद इन 10 miles। वो जंगल के 10 miles में जितने भी लोग हैं, जितने भी इंसान हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, उन सबको डराएगा। मदर वुल्फ लिस्टनिंग टू द कन्वर्सेशन बिटवीन फादर वुल्फ एंड तबाकी सेड, लंगड़ी द लेम वन इज़ ओनली फिट टू हंट कैटल, द विलेजर्स ऑफ वैन गुंगा आर एंग्री एंड हैव चेस्ड हिम अवे, नाउ ही हैज़ कम टू मेक आर विलेजर्स एंग्री। उसने कहा कि पहले उसने दूसरे गाँव के लोगों को डराया था और अब वो हमारे गाँव में आ गया विलेजर्स को नाराज करने के लिए। At this moment, तबाकी left as the evening turned into darkness. और इसी वक्त तबाकी चला गया, शाम जो है वो रात में तब्दील हो रही थी। Suddenly, father and mother wolf heard dry, angry, snarly bellows of Sherry Khan. Snarly bellows माने बेटे loud and angry roars. जो शेरी खान था उसकी loud and angry roars, ज़ोर ज़ोर से धाड़ने की आवाज़ आने लगी। The tiger from below in the valley. और शेरी खान कौन था, एक टाइगर था, उसको वैली में से उनकी आवाज़ आने लगी। This noise hints that शेरी खान is after a man in the jungle. ये शोर बता रहा है कि शेरी खान किसी आदमी के पीछे जंगल में। He is not hunting बल्लक और बक, वो किसी बैल या किसी जानवर के पीछे नहीं है। Said mother wolf. Father wolf exclaimed, Are there not enough frogs and beetles in our jungle that he is after a man? फादर वुल्फ ने क्या कहा, क्या हमारे जंगल में इतने फ्रॉग्स और इतनी बीटल्स नहीं है, वो किसी इंसान के पीछे पड़ गया। द रोर ग्रू लाउडर एंड लाउडर, आवाज़ जो है वो ज़ोर से ज़ोरदार होती जा रही थी। ऑल ऑफ ए सडन द बुशेस इन द थिकेस्ट रसल्ड येट अगेन, अचानक जो बुशेस थी उसमें से दोबारा आवाज़ आई। मदर वुल्फ टोल्ड फादर वुल्फ टू बी रेडी फॉर द लीफ फॉर द लीप, मदर वुल्फ ने फादर वुल्फ को रेडी किया कि आप बिल्कुल रेडी हो जाइए छलांग मारने के लिए। सडनली अ नेकेड, नाउ बेटा मूव टू पेज नंबर 7, ब्राउन बेबी अपीयर्ड फ्रॉम द बुशेस हु कुड बियरली वॉक, अचानक ही एक नेकेड बेबी, छोटा सा बच्चा बुशेस में से बाहर निकला जो बड़ी मुश्किल से वॉक कर रहा था। द मैन कब लुक्ड अप एट द फादर वुल्फ एंड लाफ्ड, उस इंसान के बच्चे ने फादर वुल्फ को देखा और हंसने लगा। मदर वुल्फ वॉज थ्रिल्ड टू सी अ मैंस बेबी, शी सेड, इज दिस अ मैंस कब, आई हैड नेवर सीन वन बिफोर। शी टोल्ड फादर वुल्फ टू ब्रिंग द मैन कब इन टू द डैन, मदर वुल्फ ने कहा ये इंसान का बच्चा है, मैंने कभी पहले नहीं देखा, इसको उठाइए और अपने गार में ले आइए। फादर वुल्फ पिक्ड अप द चाइल्ड विद हिज जॉस एंड विदाउट स्क्रैचिंग द स्किन ऑफ द बेबी लेड हिम अलोंग विद मदर वुल्फ एंड द कफ, फादर वुल्फ ने उसे अपने मुंह से पकड़ा, जॉस से पकड़ा, यहाँ इस तरह के बच्चे के ऊपर कोई भी खराश नहीं आई, और मदर वुल्फ और कफ के पास ले आया। द बेबी पुश्ड हिज अवे थ्रू द कफ टू गेट इनसाइड द केव, बेबी अंदर आने के लिए उसने कफ्स को थोड़ा सा धक्का दिया। मदर वुल्फ वॉज हैप्पी टू सी अ नेकेड बोल्ड एंड लिटिल मैन कब, मदर वुल्फ बहुत हैप्पी थी एक नेकेड बोल्ड और छोटे इंसान के बच्चे को देखकर। द नेक्स्ट मिनट द केव वेंट डार्क, अगले लम्हे जो गार है वो अंधेरा हो गया उसमें। इट वॉज शेरी खान द टाइगर हु हैड ब्लॉक द एंट्रेंस, क्यों अंधेरा हो गया, क्योंकि जो टाइगर शेरी खान था उसने एंट्रेंस को ब्लॉक कर लिया। तबाकी द जैकल द डिश लिकर, द डिश लिकर मीन्स टोडी, यानी कि चीज़ें जब कोई शिकार हो जाएगा उसके बाद जो बच जाएगा वो खाने के लिए तैयार रहने वाला, वॉज बिहाइंड हिम, आगे कौन आ गया बेटे, टाइगर आ गया, शेरी खान, उसके पीछे कौन आ गया, जैकल आ गया, तबाकी। ऑन सीइंग शेरी खान नियर हिज केव, अपने केव के करीब शेरी खान को देखकर फादर वुल्फ आस्क्ड हिम द रीज़न फॉर ब्लॉकिंग द एंट्रेंस, फादर वुल्फ ने उसे पूछा कि उसने एंट्रेंस क्यों ब्लॉक की है।
शेरी खान रोड एंड सेड। शेरी खान जो टाइगर था उसने ज़ोर से रोर किया और कहा, आई वॉन्ट द मैन कब एंड आई नो इट हैज़ कम दिस वे, इट्स पेरेंट्स हैव रन ऑफ, गिव इट टू मी। उसने कहा कि मुझे मैन का बच्चा दे दो, मुझे पता है कि वो यहीं पर आया है, उसके पेरेंट्स भाग चुके हैं, मुझे उसको दे दो। द वुल्व्स आर अ फ्री पीपल, दे टुक ऑर्डर फ्राम द हेड ऑफ द पैक एंड नॉट फ्राम अ कैटल क्लर्क, replied father wolf angrily. The man cub is now ours, we can kill him if we choose to. father wolf ने कहा कि wolves जो होते हैं वो आज़ाद लोग होते हैं, वो order लेते हैं अपने ही pack के head का, किसी cattle killer का नहीं। father wolf ने गुस्से से जवाब दिया, उन्होंने कहा कि man cub अब हमारा है, हम उसे मार सकते हैं अगर हम चाहें तो। ठीक है बेटे, आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, इसके बाद हम नेक्स्ट पीरियड में पढ़ेंगे। अच्छा नॉवल लग रहा है ना, अच्छी स्टोरी लग रही है, इंशाल्लाह ताला आगे भी हम इंजॉय करेंगे। रीड दिस पेजेस बेटे एंड एंजॉय। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।